अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको फ़नी साउंड डाउनलोड करने का तरीका बताएंगे। बहुत से ऐसे लोग हैं जो फ़नी साउंड डाउनलोड करने की कोशिश करते हैं लेकिन उन्हें नहीं मिलता। दोस्तों आज हम आपको फ़नी साउंड डाउनलोड करने का तरीका बताएंगे। इससे पहले हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। और अब फ़नी साउंड डाउनलोड करने का तरीका देखते हैं। पहले नंबर पर तो आपने दोस्तों प्ले स्टोर को ओपन करना है, फिर यहाँ सर्च पर जाना और आपने यहाँ पर लिखना है नाइगेरिया कॉमेडी। मैंने पहले सर्च मारा हुआ है और ये देखिए सर, और पहले नंबर पे अभी ये आ चुका है। और इस तरह मैं इसको इंस्टॉल करता हूँ। मैंने पहले इंस्टॉल किया हुआ है इसलिए मैं इसको ओपन करता हूँ। और दोस्तों यहाँ पे ओपन किया और ये सब बहुत ही प्यारे प्यारे फ़नी साउंड आ गए हैं और जो चाहें आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखें फ़नी इफ़ेक्ट हैं, ये देखें, ये और भी बहुत से हैं। अब ये चेक करते हैं। ये देखें कार का हॉर्न है, फ़नी इफ़ेक्ट है, और भी बहुत से इफ़ेक्ट हैं। ये देखें ड्रॉप, और भी बहुत से फ़नी इफ़ेक्ट हैं। ये देखें अभी, और ये देखें। इसी तरह दोस्तों आप जो साउंड चाहें वो डाउनलोड कर सकते हैं, चला सकते हैं और बहुत ही आसानी से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और हर वीडियो पर इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों हमारी वीडियो देख लिया आपने। अगर आपको ये वीडियो हमारी अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर और कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।